आपके स्किन केयर प्रोडक्ट्स किस एलिमेंट से इंस्पायर्ड है? आयुर्वेदा और नेचुरोपैथी के हिसाब से हमारी बॉडी और स्किन 5 एलिमेंट से बनी होती है: पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। एट प्राकृतिक पालन हर प्रोडक्ट का कैटेगरी इज रूटेड इन वन एलिमेंट, बिकॉज जब नेचर और सेल्फ केयर का बैलेंस होता है तभी आता है रियल ग्लो इनसाइड एंड आउट। अर्थ गिव्स स्ट्रेंथ, जिससे हमारा स्किन केयर प्रोडक्ट्स को नरिशमेंट और ग्राउंडिंग प्रोवाइड करता है। वाटर हाइड्रेट्स, इसीलिए हमारा बाथ एंड बॉडी रेंज डीपली मॉइस्चराइजेस एंड सूथ्स। फायर एनहांसेस, हमारा मेकअप एंड ट्रीटमेंट प्रोडक्ट्स हेल्प प्योरीफाई एंड एनर्जाइज योर ग्लो। एयर ब्रीथ्स लाइफ, kids care and light textures that bring softness and movement. Space brings calm, हमारा हेयर केयर और अरोमा थेरेपी प्रोडक्ट लाइन देता है इनर पीस एंड बैलेंस।